एवरी टाइम न्यूज़ न्यूज़ नेटवर्क में में आपका स्वागत है। ईटी अभी आपको दिखाएंगे देश भर एवं नागपुर तथा महाराष्ट्र की दिन भर की ताजा की ताज़ा ताज़ा खबरें। आज नुकसान पांच नागरिकां बड़ी गुद्ध शासन व प्रशासन एक वर्षापस पूर्णपने निष्क्रिय व को उपाय योजना वेड़ आता पुनः पावस नागपुर एक मोटा धोका निर्माण भीति आम आदमी पार्टी पदाधिकायानी आयोजित के पत्रपरिषद व्यक्त के लिएगपुर शहरा पुरा हाइदोस पुनः आम आदमी पार्टी नागपुर महानगरपालिका आयुक्त आ जिधिकारी नागपुर लवकर पूर्वतयरी करना विनंती के लिए उच्च न्यायालय दिशा निर्देशांचे पालन व पूरपरिस्थिति टानेकर शासन व प्रशासना त्वरित योग्य पाउल उचलावे अभी मगनी आम आदमी पार्टी ने के लिए पत्रकार परिषद ज्येष्ठ नेते प्रताप गोस्वामी राज्य सचिव शाहिद अली जाफरी सोनू फटिंग शहर अध्यक्ष अजंक अजिंक्य कड़ंबे जयश्री गाड़गे विपिन कुर्वे अलकाताई पोपटकर सोम सोमकुवर महेश बावनकुले सचिन वघाड़े प्रतीक बावनकर नरेश महाजन आदी कार्यकर्ते उपस्थित होते या संदर्भात आयोजित पत्रपरिषदेत माहिती देताना आम आदमी पार्टीच्या शहर सचिव जयश्री गाडगे म्हणाला की सह आयुक्त यांना निवेदन दिले रस्ते नाले गडर आणि पाऊस पूर्ण सदृश्य उत्पन्न होऊ नये यासाठी सगळ्यांनी निवेदन दिलं त्यानंतर आज आम्ही जिल्हाधिकारी आणि नागपूर आयुक्त यांची भेट घेतली त्यांना आवेदन दिलं आणि त्यांना सगळ्या समस्या सांगितल्या की येणारे जे दिवस आहे जे पावसाचे दिवस आहेत त्याची तयारी काय केली आहे आणि आम आदमी पार्टीचे अधिकारी आदमी पार्टी विनती करते भूमिका मांग पहला है वो, वो जो बांध है उसको टोटल लंबाई नौ मीटर है जिसमे से एक सौ सैतीस मीटर स्पीलवे से पानी नीचे उतरता है उसमें से एक मीटर का जो एरिया है वो स्मारक की वजह से ब्लॉक हो गया तो दोनों तरफ सिर्फ दस दस मीटर की जगह है और उस मार्ग के नीचे पाँच हज़ार फुट का बधकाम है यहाँ पर लाइब्रेरी और हॉल तो पहला जो पानी को बहने की जो तो अड़चन है वहाँ से निर्माण दूसरा सामने जो रास्ता है रास्ते तो के नीचे तो जो अठारह ग्राउंड कलवर्ट है यहाँ पे सिर्फ दस दस फीट के दो कलवर्ट थे जो एकदम ज़्यादा पानी लेने की क्षमता इतने नहीं थी दो में डी ने एक स्टडी करके

का जो स्वामी विवेकानंद स्मारक बना है स्प्रिंग का भी मुद्दा था और क्रेजी खास तो से उन्हें भी अवैध रूप से काम ये चार वजह से यहाँ पे बाढ़ है और उस बाढ़ में 800 से ज्यादा गाड़ियाँ डूब गई गा